दर्शक बंधु कह जाए हेल्दी स्लीप इज इक्वल टू हेल्दी माइंड हेल्दी बॉडी माने आम जिते भल भाव शोवा आम से सुस्थ रहा किंतु वर्तमान समय देखा जाउछि कि कौनसी ना कौनसी कारण जो आमर जो हेल्दी स्लीपटा डिस्टर्ब रोचे आ वर्तमान आपण जेकोसी गोटे कारण कहतु ना कहीं आजिकल लोक मान स्नोरिंग बा घुंगुड़ी समस्याटा टिके अधिका देखा जाउछि या पे कौन भी रीजन हो पारे या तो आपणकर वेट अधिका थिबो या तो आपणकर सोइबा ठीक हो नथिबो लाइफस्टाइल पैटर्न चेंज थिबो स्क्रीन टाइमिंग्स अधिका थिबो जे कौन सी कारण पई किंतु आपण भाबुथिबे इ तो गोटे साधारण कथा घुंगुड़ी गोटे कौन बिग प्रॉब्लम की नाइ आज्ञा वे तो एटा आपणक फ्यूचर रे बहुत बड़ प्रॉब्लम हो पारे आमे याकू रोग कहबा कि तो ये सब विषय डिस्कशन करबा पई ही आज आमे घुंगुड़ी केते आपण मानक पई टिके क्षतिकारक हो पारे और आपणकर जदि घुंगुड़ी समस्या होउची ताले आपणकर एटा केते जत्नवान रहबा दरकार या विषय आम चर्चा करबा सेति पई आज आम सहित अछंती सीनियर ईएनटी एंड हेड एंड नेक सर्जन एचओडी एमजीएम हेल्थ केयर चेन्नई डॉक्टर संजीव कुमार महांती सर नमस्कार एंड वेलकम टू आवर शो। नमस्कार सर आजकल आम जानी कि लोक मान लाइफस्टाइल चेंज होगा सहित स्लीप पैटर्न भी चेंज हो गलानी जो गोटे क्रीम टाइम थे शोबार 10टा ରୁ 5टा बा 6टा से टिके लेट हो गलानी एक्चुअली गोटे ह्यूमन बीइंग्स जन्म रु माने एटलिस्ट ओल्ड एज पर्यंत स्लीप टाइमिंग टा केते रहबा दरकार। सो बहुत गुरुत्व क्वेश्चन यार आंसर है 6 ରୁ 8 घंटा स्लीप टाइम दरकार किंतु ये जो 6 ରୁ 8 घंटा राति रे सोया टाइम बहुत लोग डिफरेंट प्रोफेशन ने थ्रू आउट द डे अलग अलग प्रोफेशन ने ड्यूटी करती से माने से सोया टाइम टाकू राति सोया टाइम सांगे एका सिमिलर पैटर्न हवा आम कहूना। सो नॉर्मली जमती आम छुआ बेलू बुढ़ी आसो खाई राति टिके पर सीधा शोजा कथा तापर सकाल जल्दी अर्ली टू बेड अर्ली टू राइज कहती सेटा तो एबे ए जुगरे विथ स्क्रीन टाइम एते हो गलानी समस्तंकर सो इट इज वेरी डिफिकल्ट किंतु खाइबाटा टिके लास्ट मील ऑफ द डे टिके अर्ली तार घंटे 2 घंटा पर शोवा आरंभ करी मिनिमम 6 to 8 आवर्स दरकार प्रति गोटे हेल्दी बॉडी रो फिजियोलॉजी तो स्लीप फिजियोलॉजी कौन पाई गोटे तो है डाइजेस्टिव सिस्टम गोटे है मेंटल अलर्टनेस नेक्स्ट डे फ्रेश जो कहते फ्रेशनेस रुए कि ना जदि राति सारा अटके कि शोबे मझे उठुवे जाऊे से स्लीप पैटर्नटा ब्रेन को भी डेवलप से अनुजाई तार जो फंक्शनिंगटा ठीक हुए नहीं आउ सेटा ता परदिन एफेक्ट करे आमर वर्क प्लेस रे सेटा मु कहक चाहते सर आ गोटे कथा घुंगुड़ी एक्चुअली काहे की हुए माने आमी तो निगोड़ निदरे सोई जाइथाउ को मानकर घुंगुड़ी हबार चांसेस थाए एक क्वेश्चन घुंगुड़ी काहे की हुए और कहा को हुए गोटे पीडियाट्रिक एज रो जीरियाट्रिक आम कह छुआ बेलू नहीं कि बड़ पर्यंत समस्त घुंगुड़ी डिफरेंट कारण थाई पारे गोटे है छुआ मानकर ऑब्स्ट्रक्शन थाए जो श्वासनली रे तापाई घुंगुड़ी हो पारे स्पेशली जमी आम को एडिनॉइड टॉन्सिल्स एगुड़ा सब आउ टिके मिडिल एज रे जदि लाइफस्टाइल डिजीजेस आजकल आम जो कौचे डायबिटीज हो हाइपरटेंशन हो कि हाइपरलिपिडीमिया जो लॉट ऑफ फैट इन द ब्लड यही सब जो वेट मॉर्बिड ओबेसिटी से सब कारण जो हुए घुंगुड़ी तार गोटे अलग कारण आउ जी कंटिन्यूअस काम कर चलती बहुत टायर्ड रही रोची फिजिकल एक्सर्शन है जो एकदम थकिकी शोई तार घुंगुड़ी अलग कारण सो गोटे है फिजियोलॉजिकल घुंगुड़ी जोटा कहते फिजियोलॉजिकल स्नोरिंग दैट इज आउट ऑफ टायर्डनेस बॉडी इज टोटली टायर्ड से घुंगुड़ी तार प्रतिकार करा बेसी प्रॉब्लम न होता वो जस्ट लाइफस्टाइल चेंज करदे ठीक हो जाए आ छुआ मान जो घुंगुड़ी हुए तो ऑब्स्ट्रक्शन जो थाए जो श्वासन तार को कारण जो होता देखा पड़ो आउ जो अन्न कथा कहले आजकल तो वेट रिडक्शन प्रोग्राम तो बहुत लोक मैंने गोटे फैशन भी है किंतु ये जो जंक फूड खाऊ वेट मैंने एक्टिविटी एकदम कम सिडेंटरी लाइफस्टाइल चेयर बसी बसी होल डे पलाऊँच
से मानक दे आर मोर प्रोन फॉर दिस ये जो घुंगुड़ी गोटे पर्टिकुलर पोजिशन रे आ से तार बहुत यू नो फ्यूचर रे प्रॉब्लम हबार बहुत चांस थाए और सेटा को आम तार प्रतिकार करने डिफरेंट डिफरेंट मोडालिटीज अच्छी ऑफ इन्वेस्टिगेशन एंड ट्रीटमेंट। सर ताले जो माने घुंगड़ी मारती धरते सर से माने ओबेसिटी रो शिकार भी हेई नथिबे बा से माने थकी भी जाई नथिबे तो से माने को तारे गोटे कोन डिजीज बोली हम भाबिबा। हाँ एटा गोटे बहुत बढ़िया क्वेश्चन कहना सबू ओबीज पेशेंट्स घुंगड़ी करिवे बोले किछि तार ये नाही माने गारंटी नाही। बहुत लोक अछंती आपण देखिए जो आमे गो छोट जीव से जो पैलेट एरिया रे जेटी बेसी फ्लटर करे आमे को इंग्लिश रिडंडेंट टिश्यू जोटा कि दरकार नहीं आमको बॉडी रे सेटा जदी एक्स्ट्रा थाए टिके लैक्सिटी जोटा जो बहुत शिथिल होई थाए जोटा जोटा नॉर्मल जो कॉन्ट्रैक्शन स्टेट रे थाए कि थिबा कथा से समय रे जो श्वासनटा खोला ही थाए सेटा ड्यूरिंग स्लीप सेटा बंद हो जाए मोर टिके संकीर्ण हो जाए से समय रे द लेवल ऑफ ऑक्सीजन और लेवल ऑफ इंस्पिरेशन जो आम जो रेस्पायर करूँ से भितर जमती गोटे आप देखते गोटे छोट एरिया रे एयर पास कले किमती आवाज हुए से आवाजटा आम रेप्लिकेट हो आम फिजियोलॉजी रे राति रे जो शोक आस आप देखिए जो बहुत थकिक आसवे घर लोक अरे थकिक शोची घुंगड़ी मार्चे यहाँ हिंदी में मुझे कह जो घोड़े बेच के सो रहा है जो कहती ताने कौन माने एत थकी जाइए सबू टिश्यूज एकदम शिथिल हो पड़ी से समय जो निश्वास आम नौ सेटा फ्लटर करे सेटा घुंगड़ी से डिजीज रो प्रॉब्लम नुह किंतु या सहित जदि किसी कोमॉर्बिड्स थिबो सेटा को हमको तार डेफिनेट प्रतिकार हम करिया पड़ो। से ताले घुंगड़ी गोटे कोन रोग तमे जो माने घुंगड़ी मारछन ताले से माने कोन रोगी सर ट्रीटमेंट करिया पड़ो। हां जदि घुंगुड़ी कंटिन्यूस हुए तो एमती 5-6 दिन 7 दिन 8 दिन मझे मझे हवा सेटा पे चिंता करिया नहीं किंतु कंटिन्यूस जदि होची जेतोळे सोइबे सेतोळे हां जेतोळे सोइबे सेतोळे घुंगुड़ी हला कि सडनली उठी एमती जो एकदम निश्वास अणनिश्वास हवा से सब पेशेंट्स डेफिनेटली गोटे चेकअप करिया पड़ो कहना एटा जदि चेकअप न हुए ठीक ठाक हम जानी परिबानी तार कौन कारण आजकल साइलेंट हार्ट यू नो डिजीज कही पारत कि साइलेंट कार्डियक इवेंट कही पारत जानी पारे से समय क्या ऑक्सीजन सप्लाई हार्ट को जाऊनी करेक्ट परिमाण ने ब्रेन को भी जाऊनी यही सब टाइम रे तांकर प्रॉब्लम हमार बहुत चांस था। सर ताले जब आम तर ट्रीटमेंट करूचे केमती कौन प्रोसीजर हम एंड सारा जीवन कौन मेडिसिन खाया पड़ो। अच्छा यार मेडिसिन किछि नाही घुंगुड़ी रो। अच्छा फर्स्ट है फिजिकल एक्टिविटी आपण जस्ट गोटे इनएक्टिव है कि पूरा दिन साराटा रहिले जदि गोटे जगार बसी खाली खाइले काम कले स्क्रीन देखिले डेफिनेटली यू आर प्रोन फॉर लाइफस्टाइल डिजीज तो सेटा आगे प्रथम प्रिवेंशन। सेकंड कौन पे घुंगुड़ी होची डेटा जदि कंटिन्यूअस चलला बहुत दिन जाए से मासे 2 मास है और फ्रेशनेस लगुनि माने आपण चेकअप करिया पड़ो। फर्स्ट चेकअप है श्वास नली रे प्रॉब्लम अच्छे कि नहीं डिफरेंट जमी आम टोल गेट थाए सेमती हाईवे रे एठी भी सेमती आम श्वास नली टोल गेट 3-4टा जगह अच्छे गोटे नाक ता पछरे से जगहटा के ब्लॉक अच्छे कि नहीं छोट जीव अच्छी ता पाखे अच्छे ना नहीं ता तले जो लैरिंग्स आम को वॉइस बॉक्स जो जगह कंठ एरिया रे से जगह किसी ब्लॉक अच्छे ना नहीं आउे आमर लंग्स रे ये 4-5टा जगार लेवल्स ऑफ ऑब्स्ट्रक्शन जदि आम जानी पारिले गोटे कि 3टा कि 2टा ताहले आम जानिलु तार डिफरेंट डिफरेंट प्रोटोकॉल्स अच्छे सेटा गोटे कथा है। सेकेंड है जदि गोटे लोकंकर रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम आगुरी ही अच्छी आम को सीओपीडी जो क्रॉनिक डिजीज थाए जो रेस्पिरेशन रे सो लंग्स रो कैपेसिटी धर कमिला तो ऑब्वियसली ये जो मझे मझे अणनिश्वास होकर रात शोला हठात की पोजिशन चेंज करके उठी जाती से मानक आहरी लंग फंक्शन टेस्ट भी करा पड़े। सो इट्स ए यूनिफाइड एयर आम को नाकरू लंग्स पर्यंत। वन इज स्टैटिक माने जो जगार से श्वास नली जो एरियाज जो एनाटॉमिकल एरियाज सेटा ठीक ठाक अच्छी ना अनॉमलीज अच्छी आउ
जो जगह मूवमेंट हुए सेटा मझी मझे बंद हो जाऊँगी मझी मझे खोलुची कौन पाई ब्रेन पाई ना एक्चुअल जो लाइफस्टाइल डिजीजेस अच्छी ताप सेटा को आम गोटे अलग अलग करके जाना पड़ो। सर ताले को माने हाई रिस्क ग्रुप रे अछंती जो माने को स्पेशली बेसी गुंगड़ी हवार चांसेस अछि सेहीरा मुझे जस्ट आगुरी कहली जी जो कोमॉर्बिड डिजीज सब अच्छे डायबिटीज अनकंट्रोल्ड गोटे ओबेसिटी गोटे हाइपरटेंशन आ गोटे समटाइम्स द लंग फंक्शंस ठीक नहला आ सेडेंटरी लाइफस्टाइल यही सब पेशेंट्स आर मोर प्रोन फॉर घुंगुड़ी एज ए सिम्पटम पर आम कहो स्लीप डिसऑर्डर्ड ब्रीदिंग आम आम मुख्य कारण ऑफ स्मोक ये जो स्नोरिंग है स्लीप डिसऑर्डर्ड ब्रीदिंग सोइला बेले जो निश्वास नवार जो प्रक्रिया ठीक ठाक अच्छी ना नहीं ता जो स्नोरिंग हो कि नहीं सेटा इम्पोर्टेंट जदि ता जो जदि आमर श्वास नली ठीक अच्छी किंतु खाली स्नोरिंग हो पेशेंट्स टिके लाइफस्टाइल चेंज करदे ठीक ठाक हो। ओके सर आमे गोटे कथा होतले रोग तो सारा औषध तो नहीं बट समटाइम्स जदि आमे हुड़ी होची ताले बहुत लोग प्रेफर करंती कि किछि गोटे मेडिसिन्स खाइले मनकर समथिंग किछि गोटे हुए तो एक्चुअली किछि मेडिसिन नहीं ना यार गोटे सर्जरी करबा को पड़िबो सेटा ही मो आउ थरे रिपीट करिया चाहूछि घुंगुडीर किछि औषध नहीं घुंगुडी कौन पई होची से कारण पई तार प्रतिकार करने जो औषध दरकार हे लाइक डायबिटीज हाइपरटेंशन जी मुझे कहली लंग्स ताप अच्छी नेबुलाइजेशन कले कि कले जो गोटे रास्तार ब्लॉक अच्छी अपना ब्लॉक टाक न छड़े कि साइड रोड केते दिन करेंगे बहुत कष्ट सो यार लाइफस्टाइल चेंजेस करा पड़ो अपना बॉडी को गोटे पॉजिटिव एनर्जी दवाक पड़ो विथ ऑल एक्टिविटीज सेटा ही करा पड़ो किंतु जदि अंडरलाइन डिजीज किसी अच्छी ताप डेफिनेटली आमको गोटे औषध हो कि जो भी प्रतिकार करा पड़ो। सर जल्दी आम देखो बहुत मोस्ट ऑफ द टाइम जदि कार घुंगड़ी होची बहुत सारा हमको ये मेडिसिन आप नाक पकई दिंतु बा योगा प्राणायाम कर दिंतु बा समथिंग तो यहाँ जो करते एक्चुअली किसी इफेक्ट हुए हाँ डेफिनेटली इफेक्ट हुए टेम्परेरी इफेक्ट किंतु एटा कंसिस्टेंटली करा पड़ो प्राणायाम योगा तो डीप ब्रीथिंग एक्सरसाइज एटा बहुत भल किंतु एट अ लेवल है तापर आमर जो जी इन्वेस्टिगेशन आमर सब अच्छी जमी आम को एंडोस्कोपिक एवैल्यूएशन तापर गोटे स्कैन्स करूँ आम को डायनामिक एमआरआई मीन्स आगे आम स्टैटिक जिनस देखो कौटा अच्छे कि नॉर्मली अच्छे कि नहीं आमर एनाटॉमी रे सेटा जदि आम बाद देदेलु तापर आसला आमर डायनामिक एमआरआई माने सोइबा समय से भी सिमुलेट करी आम देखू कौ जगार तार ब्लॉक रोचे ये जो कहली डिफरेंट लेवल्स ऑफ ऑब्स्ट्रक्शन सेटा देखला परे जदि लेवल्स ऑफ ऑब्स्ट्रक्शन गोटे अच्छी सर्जरी अच्छी डिफरेंट टाइप्स ऑफ सर्जरी आम बहुत करूँ इन द लास्ट यहाँ प्रचलित हो लास्ट 10 वर्ष है टी स्नोरिंग स्लीप एपनिया उपर टी बेसी जोर लोक गुरुत्व दौरान आउ तार मॉडर्न टेक्निक्स रे आम सब सर्जरी सब करुचु आ बहुत पेशेंट खुशी है भल निद भी होचे अन्य लोक फैमिली निद भी बढ़िया होचंदी इंक्लूडिंग देयर लाइफ पार्टनर्स। सर ताले सर्जरी कथा कहबा ताले सर सर्जरी कथा कहले लोक डरी जानती बिकॉज़ इट्स लाइक अ ईएनटी आपण जानथिबे तो को प्रकार केमती सर्जरी अछि केते बेले एक्चुअली सर्जरी करबा दरकार सो ये जो सर्जरी सब अच्छी सब डिफरेंट आजिकली आमर डिफरेंट टाइप रो एंडोस्कोपिक सर्जरी विथ न्यू इक्विपमेंट लेजर हो कोब्लेशन हो एंड समटाइम्स विथ हार्मोनिक स्कैल्पेल आम डिफरेंट टाइप्स ऑफ एमनी कटाकटी बहुत ब्लीडिंग आगे होता सर्जरी बहुत दीर्घ 30-40 वर्ष आरंभ होता मझे बंद करना बहुत असुविधा होता पेशेंट्स मानको एबे यही सब जो न्यू मॉडर्न इक्विपमेंट ये सब है आम बहुत मिनिमली इन्वेसिव टेक्निक रे आम चाहूँ विथ एंडोस्कोपिक अप्रोच से इफेक्टा टिके बेटर हो माने पेशेंट्स बहुत भल सर सर कॉस्ट इफेक्टिव माने जे भी चाहिले कर परबे इज इट माने संदी पर्टिकुलर कॉस्ट इफेक्टिव मु कहबिनी वेरी ओपनली बिकॉज the cost of this equipments are very high आउ यार जो इन्वेस्टिगेशंस न कले आपण देखो कॉस्ट इफेक्टिव कथा बुझुचंदी किंतु जदि आमे एबे हेला कले
तो रिपीटेड मेडिसिन रिपीटेड ट्रीटमेंट जिते कॉस्ट हम ता अपेक्षा गोटे डेफिनेटिव सर्जरी करके विथ मॉडर्न टेक्नोलॉजी सेटा डेफिनेटली चीप हम बट इट्स नॉट वेरी चीप किंतु वेरी कॉस्ट इतने भी कॉस्ट ना इतने इट्स रीजनेबल लाइक हमें अफोर्ड कर परिबा से ताली ये तो सब हेला परे कोन हबनी एक्चुअली घुंगुडी एंड जेमती आपण कहले बाकी फैमिली मेंबर्स माने भी स्लीप आराम रे सोइबा एंड स्पेशली ना लाइफ पार्टनर न हबा पे हमें कोन स्पेशली करि परिबा सो फर्स्ट हला ए जो सर्जरी कथा मु जा कहछि एटा बहुत लोग आश्चर्य होंती कि जस्ट ऑपरेशन ना ता पर दिन ही से माने बहुत खुशी हो अरे घुंगुडी नहीं सेमिति रही पार्टनर्स बा घर को बहुत खुशी रे हमें सोइले किंतु एटा यदि कंटिन्यूअस रखा पड़ो ए रकम स्पर्धा रात रे भल निद होगापाई ताले देमन को अगेन एक्टिविटी रखा पड़ो मु समस्त को कहे पेशेंट को काउंसलिंग कला डाक्तर मोर रोल मे बी 50 to 60% रेस्ट 40% इज योर्स दी जन मिसिकी कले ताले 100% रिजल्ट हम केवल सर्जरी कले किसी दिन ठीक थी पुणी आउ थे मोटामोटी है पूरा खाया पिया सब कले पुणी से अवस्था हम सो इट्स अ लॉन्ग टर्म प्रोसेस ऑफ कंसिस्टेंसी फ्रॉम बोथ साइड्स रिक्वायर्ड से ताले खाइबा पीबा जमती आजिकल जमती लाइफस्टाइल कहले सर बसवा कम एक्चुअली बढ़ी जाइए आफ्टर कोविड आम जब कह वर्क फ्रॉम होम कल्चर फिजिकल एक्चुअली कम जाइए तो कौ जिन ध्यान रखले एक्चुअली घुंगुड़ी को आम संपूर्ण मात्रा ना भी एटलिस्ट परसेंटेज कमे पार गोटे शॉर्ट मील्स इन द डे डेफिनेटली टिके गैप बहुत बेसी दीटा हेवी मील्स भितर न करी राति रे हेवी मील्स न खाई आम गोज फॉर अ गुड स्लीप खाइबा पर मे बी वन टिके हाफ अ कप ऑफ मिल्क जोटा मु करे बट मु खोज इट इज नॉट पॉसिबल ट्राई टू हैव अर्ली डिनर टिके घंटे 1.5 घंटा पर टिके सोया आरंभ करी सकाळ जल्दी उठिबा और टिके एक्टिविटी करिया एई सब जिनसे कले ऑटोमेटिक टिके भलो स्लीप फिजियोलॉजी हम आउ स्लीप डिसऑर्डर ब्रीदिंग कमिबा सर आउ गोटे जिन भी आम देखिलु कि लोक स्मोकिंग ड्रिंकिंग हैबिट्स भी आजकल बढ़ी तो यहाँ भी गोटे रीजन कि स्नोरिंग होपार डेफिनेटली इज अ पार्ट एंड पार्सल एटा तो निराट सत्य जे स्मोकिंग ड्रिंकिंग विल कंट्रीब्यूट टू ऑल डिजीजेस तो जहाँकर लंग्स ऑलरेडी प्रॉब्लम अच्छी जार श्वास नली ऑलरेडी प्रॉब्लम से स्मोकिंग और ड्रिंकिंग कले आहरी बेसी तार मात्राटा आहरी बढ़ी जाव टेक होम मेसेज कौन रहिबो सर टेक होम मेसेज इज बी एक्टिव स्लीप वेल eat early wake up early so that is the only motto sleep well and the world smiles with you yes thank you so much sir for your valuable time and valuable advice thank you so much बिल्कुल तो मत भी विशेष किसी कहवा दरकार नहीं आप जानी सारे कि आप पूरा 6 ରୁ 8 घंटा मिनिमम पीसफुली शोबे एमती ना कि 2 घंटा शोले पुणी उठे पुणी शोले पुणी उठे देन यहाँ काउंट हेनी आप गोटे पीसफुल स्लीप एंड आपण मैंने दिन जाक एत कम कर स्क्रीन टाइम्स प्लीज शोबार अध घंटा आगु आप मोबाइल बा लैपटॉप बा लाइट तार कमे दिंतु कि पीसफुल म्यूजिक शुणु भल भल जिन भावतु एनीथिंग राइट डाउन करूँ कहीं पढ़ले आप समस्त जानते निद आपे ही आसी जाए सो प्लीज एटलिस्ट 6 to 8 आवर्स आप निज लाइफ को दिंतु 1 hour बा 45 मिनट्स आप हेल्दी एक्टिविटी करूँ एंड 24 आवर्स को आप प्रोडक्टिविटी जब आप यूज करेंगे तो ये सब समस्या आपे आपे ही सल्व हो एंड बाकी जहाँ कहले डॉक्टर संजीव आप निश्चय ध्यान देवे बस हेल्थ रिलेटेड वीडियो देखापी हेल्ले आप यूट्यूब चैनल को एबे ही सब्सक्राइब करूँ बेल आइकन दबातु जहाँफल आम जहाँ भी किसी वीडियो अपलोड करूँ आप सबको देखिपारे आपण मैंने हमको फेसबुक ट्विटर इंस्टाग्राम माध्यम फॉलो करें खुशी रे रुहतु सुस्थ रुहतु नमस्कार।